दोस्तों स्वागत है मेरे YouTube चैनल इंडियन रेल फैन पे। पिछले वीडियो में आप लोगों ने सहरसा से लेके मुजफ्फरपुर तक फुल ट्रेन जर्नी देखा। इस वीडियो में सबसे अहम पार्ट जो था वो था समस्तीपुर जंक्शन का स्किपिंग, क्योंकि जैसा कि आप लोग जानते हैं ईस्ट सेंट्रल जोन में पहली हमसफर एक्सप्रेस है क्लोन हमसफर सहरसा से जो नई दिल्ली के बीच चलती है। यह ट्रेन समस्तीपुर जंक्शन को स्किप मारती है। शायद आज से इससे पहले कभी ऐसा नहीं हुआ, लेकिन यह फर्स्ट ट्रेन है। लॉकडाउन के बाद इस ट्रेन को चलाया गया जो समस्तीपुर जंक्शन का स्किपिंग आप लोगों को देखने का मौका मिला। तो आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं मुजफ्फरपुर जंक्शन का यार्ड। साथ ही मुजफ्फरपुर से जब ट्रेन आगे निकलती है तो हाजीपुर जंक्शन जो है वहाँ भी स्किप मारती है। सोनपुर जंक्शन को भी स्किप करेगी यह ट्रेन। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इस ट्रेन का जर्नी।
समोसा कचौड़ी